ये रंग बिरंगी टॉफी कितनी अच्छी लग रही है देखने में। चलो इसको खाता हूँ। अरे ये मैडम ने क्या कर दिया, ये मैडम ने इसको कढ़ाई पे क्यों डाल दिया है। चलो ऊपर। आओ, अरे बाप रे बाप, मेरा पिछवाड़ा जला दिया मैडम ने। विदेशी मैडम क्या करके मानेगी। आओ, ओह माय गॉड, मुझे लगता है इसमें कूदना पड़ेगा जल्दी से। तो जब तक मैं अपने आप को ठंडा कर रहा हूँ, आप लोग वीडियो को लाइक कर देना।